subscribe our channel and press the bell icon to never miss the video from Do You Know. दोस्तों, आपने हमारे पिछले एपिसोड में यह देखा था कि देवराज इंद्र ने देवताओं के गुरु बृहस्पति देव का अनादर कर दिया था और वे नाराज होकर वहां से चले गए थे। तब असुरों के गुरु शुक्राचार्य जी को देवराज इंद्र और बृहस्पति जी के बीच की अनबन का पता चल गया था और उन्होंने असुरों को देवताओं पर हमला करने का आदेश दे दिया था। तब सभी देवतागण भगवान ब्रह्मा जी के पास गए थे। तब उन्होंने देवताओं को विश्वरूप को अपना गुरु बनाने का उपाय बताया था। तब विश्वरूप ने अपनी नारायण विद्या से असुरों से देवताओं की सारी संपत्ति वापस छीन ली थी और देवराज इंद्र को अपनी विद्या का उपदेश भी दिया था। इसी प्रकार विश्वरूप देवराज इंद्र के गुरु बनकर आगे भी उपयोगी साबित होते रहे थे। दोस्तों, विश्वरूप बड़े ही तेजस्वी ऋषि थे। उन्हें त्रिशिरा कहकर भी संबोधित किया जाता था क्योंकि उनके 3 मस्तक थे। वे एक मुंह से वेदों का पाठ करते थे, दूसरे मुंह से मधुपान तथा तीसरे मुंह से संपूर्ण दिशाओं का निरीक्षण करते थे और भोजन करते समय वे एक मुंह से सोमरस पीते, दूसरे मुंह से सुरा और तीसरे मुंह से अन्न खाते थे। दोस्तों, एक दिन यज्ञ के दौरान विश्वरूप बड़ी ही विनय के साथ देवताओं को आहुति दे रहे थे। साथ ही वे छिप छिप कर असुरों को भी आहुति दे रहे थे। वे इसलिए क्योंकि उनकी माता असुर कुल की थी। मातृ स्नेह के कारण वे यज्ञ करते समय उस प्रकार असुरों को भी भाग पहुंचाया करते थे। परंतु इस बार देवराज इंद्र ने उन्हें ऐसा करते देख लिया तो देवराज इंद्र ने सोचा कि यह तो देवताओं के प्रति अपराध और धर्म की ओट में कपट कर रहे हैं। इससे देवराज इंद्र डर गए और क्रोध में भरकर बड़ी ही फुर्ती से उनके 3 सिर काट दिए। दोस्तों, ब्रह्मज्ञानी विश्वरूप के 3 सिर धड़ से अलग होकर जैसे ही पृथ्वी पर गिरे तो उनके पहले सिर, जिससे वह सोमरस पीते और वेदों के पाठ करते थे, वह तुरंत ही पपीहा और कबूतर बनकर उड़ गए। दूसरे सिर, जिससे वे सुरा व मधुपान किया करते थे, वह गौरैया में परिवर्तित हो गए। और तीसरे सिर, जिससे वह अन्न खाते तथा सभी दिशाओं पर नजर रखते थे, वह तीतर हो गए। तो इस प्रकार विश्वरूप के 3 मस्तक इन पक्षियों में परिवर्तित हो गए थे। त्रिशिरा के मरते ही सभी देवतागण तथा ऋषिगण घबरा गए क्योंकि देवराज इंद्र ने अपने गुरु की हत्या की थी और साथ ही साथ वह ब्रह्म हत्या भी थी। देवराज चाहते तो विश्वरूप के वध से लगे पाप को दूर कर सकते थे, परंतु उन्होंने ऐसा करना उचित ना समझा और हाथ जोड़कर उसे स्वीकार कर लिया। तो इस प्रकार देवराज इंद्र ने अपने गुरु विश्वरूप की हत्या की थी। आपको हमारा यह एपिसोड कैसा लगा? अपने कमेंट्स हमें जरूर शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।